एंड वेलकम बैक गाइस माय न्यू व्लॉग, जिसका आप थंबनेल देखकर तो समझ ही गए होंगे कि क्या होने वाला है आज के व्लॉग में। आज के व्लॉग में आने वाला है बहुत ज़्यादा मज़ा। तो उसके लिए चलिए रुको जरा, इंट्रो तो कर दे। मेरा नाम है अर्पित और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अर्पित व्लॉग्स। चलिए। तो गाइज मैं आपको वो दिखाऊंगा जहाँ पर हम खेलते थे, मतलब क्रिकेट खेलने के लिए जहाँ पर हमने अपनी पिच बनाई थी एक, उसकी क्या हालत है फिलहाल वो दिखाऊंगा मैं आपको। देखिए तो गाइज ये था हमारा ग्राउंड। अब आप इसकी हालत देख ही सकते हैं कैसी हो गई है, पूरे में पानी भरा हुआ है। ये सब 2 दिन की बारिश का कमाल है। और देखिए आप कैसे पानी भरा हुआ है पूरे फील्ड में इसमें। तो गाइज ये 2 दिन की बारिश का कमाल है। देखिए ऐसे लग रहा है जैसे नहर चल रही हो, आप देख सकते हैं ऐसे ही लग रहा है कि जैसे नहर हो। और ये बस 2 दिन की बारिश का ही कमाल है। गाइस ये हमारे गांव का जोहड़ है, हम जोहड़ी बोलते हैं। ये तालाब है, ये तालाब है, आप इसकी हालत देख सकते हैं। 2 दिन की बारिश में ये बहुत ज़्यादा बाहर आ चुका है, वरना ये बहुत कम ही होता है पानी। और अभी 2 दिन की बारिश में ही ये देखिए कैसा हो चुका है ये। और वो पीछे टंकी है गांव की।
ज़्यादा बुरा हाल हुआ गाइस। सिर्फ 2 दिन की बारिश थी, ये 2 दिन की बारिश। तो आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे सपोर्ट करते रहिए। बाय। थैंक यू फॉर बीइंग हियर। बहुत बहुत धन्यवाद।